व्यवस्थित इलाज हो जाए। कौन लोगों का कहना इलाज नहीं हो पा रहा, कहीं और शिफ्ट करें। कौन माता पिता ऐसा है जो पैसे के कारण अपने बच्चे की मौत देखेगा, अपने आप को बेच देगा, फिर भी बच्चे की जान बचाएगा? कोई इंसान एक मिनट, सरकार हमारी अभिभावक है। मोहन यादव जी को देखना चाहिए कि वही मैंने बात कही है कि नागपुर में जो भर्ती है लोग, उनके स्वास्थ्य, अब वो बच्चे, उनके साथ कुछ हताहत नहीं हो, ये सरकार ध्यान दे। मैं खुद भी जा रहा हूँ। एक हमारे विधायक जी ने पत्र भी लिखा कि एयर एम्बुलेंस से सबसे बेस्ट जगह सरकार उनको भेजे, ये पत्र लिखा है। एक पत्र पहली मौत हुई थी जब भी हमारे विधायक ने लेटर लिखा था। बैतूल के भी 2 बच्चे इस तरीके से जो आज अखबारों में बने हुए हैं।